एक इंसान ने छींक रोकने की कोशिश की तो देखो जिस्म का क्या हाल हुआ। छींक सांस के निज़ाम को साफ और खुला रखने के लिए इंसानी जिस्म का एक ऑटोमेटिक सिस्टम होता है, इसलिए डॉक्टर्स छींक को रोकने से मना करते हैं। ब्रिटेन के इस आदमी का एक्सीडेंट देख लें जिसने नाक दबाकर छींक को रोकने की कोशिश की और सांस की नली पंचर करवा बैठा। डॉक्टर्स के मुताबिक जब छींक से निकलने वाली हवा का प्रेशर जब बाहर नहीं निकल पाया तो उसने सारा दबाव गर्दन और सीने पर डाल दिया, जिसकी वजह से उस आदमी के विंड पाइप में सुराख हो गया और अब सांस लेते वक्त कुछ हवा उसके सीने में ही फंस जाता है। इसलिए जब भी छींक आए तो उसे रोकना मत।